बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक टू हबीब फार्मेसी। हबीब फार्मेसी में आज आपको फिर से वेलकम करती हूँ। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला आपको हमेशा खुशाबाद रखे। अल्लाह ताला हमारे तमाम देखने वाले व्यूअर्स की बीमारियों को और परेशानियों को दूर करे। हमारी दुआएं आपके साथ हैं, आमीन सुम्मा आमीन। व्यूअर्स, तो व्यूअर्स, जैसे कि आप देख रहे हैं हबीब फार्मेसी में आज आपके लिए क्या है, आप देख सकते हैं एसिफाइल कप सिरप है आपके लिए। एसिफाइल आपको पता है 250 ml होता है ये, जैसे कि मैं आपको दिखाती चलूँ। एसिफाइल एन फार्मा वालों का है, ये देख सकते हैं आप। मैं आपको करीब से भी दिखा दूँ, एन फार्मा वालों का है ये। कफ एंड कोल्ड ट्रीटमेंट है। एसिफाइलाइन पिप्राजाइन एंड डाइफेनहाइड्रामाइन HCl इसका फार्मूला है। तो व्यूअर्स, जैसे कि मैं आपको बता दूं कि एसिफाइल जो है ये कफ़ में यूज़ होता है। कफ़ ट्रीटमेंट है ये। सॉरी, इसकी थोड़ी सी कैप लूज़ है इसका, तो जो मेरे हैंड पे ये आ गया है, सॉरी व्यूअर्स। तो आपको बताती चलूँ कि जैसे कि आप देख रहे हैं ये कफ़ ट्रीटमेंट है, यानी शदीद बलगम वाली खांसी। जैसे कि आप लोगों को ठंड की शिकायत हो जाती है, बच्चों में ठंड की शिकायत हो जाती है, तो ये शदीद खांसी का ट्रीटमेंट है। अगर रात को नींद ना आना, बलगम का सीने में बढ़ जाना, रेशे का गिरना, कहरे का गिरना, चेस्ट में दर्द होना, पेन होना, सीने में बच्चे नहीं सो पाते, वो खांसी जिसमें आपको सांस लेने में भी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, बच्चे सांस लेने में उलझते हैं, आप लोगों को सांस नहीं आता, घुटन होना सांस में और नाक का बंद हो जाना, जिसकी वजह से आप लोगों को बहुत बुरी खांसी उठती है। आप बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं उससे, आपकी रातों को जो नींद है वो ख़त्म हो जाती है। खांस खांस के आपके पसलियाँ दुखने लगती हैं, आपके चेस्ट में दर्द होने लगता है, यहाँ तक कि आपके लंग्स पे भी बहुत ज़्यादा खिंचाव पड़ता है। तो आपको बताती चलूँ, एसिफाइल इज़ द बेस्ट ट्रीटमेंट। आप अपने वैसे तो डॉक्टर को दिखाएं, डॉक्टर से रुजू करें। देखें, मैं अपनी वीडियो में आपसे ये कहती हूँ कि प्लीज़ आपको अगर नज़ला, बुखार, खांसी या कोई भी ऐसा इशू है तो प्लीज़ पहले आप अपने अच्छे फिजिशियन को दिखाएं जो आपका फैमिली डॉक्टर है, और फिर उसके बाद जब आपको डॉक्टर रेकमेंड करते हैं तो अपने सेटिस्फेक्शन के लिए आप ये वीडियोस देखा करें, क्योंकि पहले आपको ज़रूरत होती है एज अ नीड अच्छे डॉक्टर की, अच्छे फिजिशियन की, क्योंकि वो आपको ज़्यादा बेहतर जो है पहले आपका असेसमेंट करते हैं, उसके बाद आपको कोई भी मेडिसिन रिकमेंड करते हैं। तो मैं आपको बताती चलूँ कि एसिफाइल सिरप इज़ द बेस्ट, बच्चों की खांसी के लिए भी, बड़ों की खांसी के लिए भी। बच्चों का आपका ये होता है कि सीने में ठंड लग जाना, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा गंदी खुश्क खांसी भी होती है, बलगम वाली खांसी भी होती है, और एक खांसी बच्चों को ऐसी होती है जिसके साथ उल्टी आती है, यानी वॉमिट आती है। तो मैं आपको बताती चलूँ कि अगर बच्चों को आप लोग दिन में 2 से 3 मरतबा टीस्पून छोटा वाला जो होता है चाय का, वो ऐसे फाइल का देंगे तो उससे बच्चों को रिलीफ मिलेगा खांसी में। उसके साथ आपने क्या करना है, थोड़ा सा नीम गर्म पानी बच्चों को देना है दिन में 2 से 3 दफ़ा, ताकि जब आप ये सिरप दें ऐसे फाइल, तो उसके साथ साथ बच्चों का जो बलगम है, जो चेस्ट है, जो सीना है, यानी जो सांस की नाली है, उसका साफ़ हो जाना भी ज़रूरी है। क्योंकि जब आप दिन में 2 से 3 मरतबा बच्चों को गर्म पानी, नीम गर्म पानी देंगे तो उससे बच्चों को सुकून मिलेगा। और इसमें नींद होती है, मैं आपको बताती चलूँ कि इसमें नींद होती है, आप देख सकते हैं। जी फ्रेंड्स, तो मैं आपको बताती चली हूँ व्यूअर्स कि इसमें मैंने आपको बताया कि अभी नींद होती है, चाहे आप बच्चों को दें चाहे आप बड़ों को दें, तो इसको पीने के बाद आपको गनूदगी आती है, यानी आपको नींद आती है। और ये सिर्फ इसी सिरप में नहीं, आप कफ़ का कोई भी सिरप लेंगे तो उसमें आपको नींद आना शुरू होगी, गनूदगी आना शुरू होगी, क्योंकि इसमें जो है ये पीने से नींद आती है। चाहे आप एंटी एलर्जिक पिएँ, कोई भी एंटी एलर्जिक आप लेंगे तो उससे आपको गनूदगी का और नींद का सामना करना पड़ेगा थोड़ा सा, लेकिन परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। इसमें इसलिए इस तरह दिया जाता है ताकि जब आपको कफ़ बहुत ज़्यादा हो रही होती है, खांसी बहुत ज़्यादा हो रही होती है, जिसकी वजह से आप नहीं सो पा रहे होते, तो ये आपकी कफ़ को रिलीफ़ करके, आपके चेस्ट पेन को रिलीफ़ करके और आपके कोल्ड को रिलीफ़ करके आपको सुकून देता है, जिसकी वजह से आपको नींद आती है। तो आपको परेशान होने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। अगर आप अडल्ट्स को भी दे रहे हैं तो प्लीज़ नीम गर्म पानी का इस्तेमाल भी ज़रूर करें, क्योंकि वो आपके सांस की नाली को साफ़ करके आपके चेस्ट को क्लियर करता है, जिसकी वजह से आपका पेन जो है आहिस्ता आहिस्ता रिलीव हो जाता है।
और आपको खांसने की वजह से लंग्स में खिंचाव पड़ता है, उसके लिए भी बहुत इफ़ेक्टिव है, क्योंकि खांस खांस के आपके लंग्स में जो है खिंचाव पैदा हो जाता है, एक तनाव पैदा हो जाता है, जिसकी वजह से आपके लंग्स जो हैं थोड़े सेंसिटिव हो जाते हैं। तो जो आप अगर पानी भी पीते हैं तो वो आपको वॉमिटिंग की वजह से, बलगम की वजह से सारा बाहर आ जाता है। तो आपने जब भी इसका एसिफाइल का इस्तेमाल करना है तो प्लीज़ थोड़ी सी नीम गर्म पानी के साथ किया करें। हमारी दुआएं आपके साथ हैं। अल्लाह ताला आप लोगों को सेहत ज़िंदगी तंदुरुस्ती दे। प्लीज़ हमारे चैनल के लिए भी दुआ किया करें, हमें भी दुआओं में याद रखा करें। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो लेके जल्दी हाज़िर होंगे, तब तक के लिए प्लीज़ रखिएगा अपना ख़याल और हबीब फार्मेसी को रखिएगा दुआओं में याद। इंशाल्लाह हम नेक्स्ट वीडियो लेके जल्दी हाज़िर होंगे, तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख़याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़ व्यूअर्स।